फ्रेंड कह दे करो। आज फ्रेंड तो मैं खांसी होने लगी। क्या कर रही, क्या खा रही? रोटी खाने जा रहे। खाने जा रहे, खाने ही लगे अब। और बता। आज मेरे पाए में बहुत दर्द हो रहा हो। तुम काय मारा? अरे हो रहा तुम हो रहा। हाँ मेरे पापा कहते रहे हाँ मम्मी को ध्यान करो तो दर्द खत्म हो जाए, और सच में हो जाते रहे। अच्छा। अब मेरी मम्मी को जन्म नहीं मिलो ताकि वजह से मेरी मम्मी सुन लेती। मेरे पापा आज तक कोई चीज खाए तो मम्मी को पहले थोड़ा सा चढ़ाए, नाम लिया याद करें, ताकि बाद खाना खाते। सही है। और हम खाना खा तो गुरुजी को नाम लेते करें। अब जब कोई काम करो तो हमेशा भगवान को नाम लेकर करो। अब हम खाना खा रहे थे अलग थे नाम तो हमने लो ही नहीं, लेकिन जब कौर गो तो पहले ही हमने भगवान को जाप कर लो। मेरे पापा बता करें जो तुम्हारी हमेशा मुसीबत में साथ दे हमेशा दे वो सॉरी सुने या समझे। हमने जब हमारे कोई दर्द हो पैर में दर्द हो तो बाबा कहते रहे मम्मी याद करती हैं। मम्मी को याद करें हम तो